आज हमारे पास एक बस आई हुई है जगदम्बा ट्रैवल्स की। इसमें शिकायत ये आ रही थी कि जो इसके जो एसी लगा हुआ है उसमें कूलिंग कम आ रही है। इसमें हमने चेक किया, इसमें थोड़ा गैस कम था, तो हमने अब गैस इसमें डाल दिया और गैस पूरा कर दिया है। ये ऐसा गैस मीटर घड़ी जिससे आप गैस चार्ज करते हैं। इसका जो हाई प्रेशर है रेड वाली वो जा रहा है कम से कम 200 के आसपास, 180 PSI के आसपास, और जो सक्शन हवा जा रहा है 35 के आसपास। इसमें अपना जो गैस है वो अब पूरा हो चुका है, थोड़ा जो कम है वो भी पूरा कर देंगे। अभी शिकायत आ रही थी कूलिंग कम होने की, वो गैस की वजह से आ रही थी, तो अभी इसमें गैस पूरा हो गया और कूलिंग भी पूरी हो जाएगी।